ब्रीदिंग एक्सरसाइज की मदद से हम अपने लंग्स का हेल्थ आराम से चेक कर सकते हैं। सबसे पहले हमें करना क्या है कि एक जगह पे अच्छी तरह से बैठ जाना है। उसके बाद 2-3 बार आप नॉर्मल ब्रीद इन ब्रीद आउट कर लीजिए। उसके बाद आप एक लंबी सांस ले, आपको अभी इमीडिएटली छोड़ना नहीं है। आप काउंट कीजिए, अगर 3 तक आप काउंट कर लेते हैं उसके बाद सांस छोड़ देते हैं, यानी कि आपका लंग्स हेल्थ थोड़ा सा वीक है। अगर आप 5 तक काउंट करके फिर सांस छोड़ते हैं, यानी कि आपका जो लंग्स का हेल्थ है वो एवरेज है। अगर आप 7-8 तक चले जाते हैं उसके बाद आप सांस छोड़ते हैं, यानी कि आपका जो लंग्स है वो परफेक्ट है। तो आप अपने लंग्स को हेल्दी रखने के लिए आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज ज़रूर करें, प्राणायाम ज़रूर करें। तो इस तरीके के ब्रीदिंग एक्सरसाइज आपको नेट में अवेलेबल हो जाएगा, तो अपने हेल्थ का ज़रूर ध्यान दें।